ऑल राइट है गाइस, फिर से एक न्यू ब्लॉग वीडियो में स्वागत है सबका। तो जैसे कि वीडियो में काफ़ी अच्छी इंटरेस्टिंग होगा तो इन तक देखिए। तो ये जो वीडियो होगा फ्लोर टॉपिक का, तो ये वीडियो भी इन तक देखिए, काफ़ी अच्छी इंटरेस्टिंग और जबरदस्त होने वाला है। क्योंकि कंपनी में फ्लोर है तो वो फ्लोर रेड कलर का फ्लोर है ना, तो रेड का गुलाब फ्लोर है। तो रेड मतलब रेड दिखने से काफ़ी अच्छी दिख रहा है और भी कलर है, तो देखिए